दोस्तों, आज मैं ये वीडियो शेयर कर रही हूँ। बहुत अच्छे हमारे हेल्थ के लिए बेनिफिट है और इंग्रेडिएंट्स भी बहुत सिंपल तरीका है, आसानी से हमारे किचन में आंगन में मिलने वाले हैं। वो है, आप एक ग्रीन टी ले लीजिए और साथ में तुलसी, लौंग, अदरक को उबाल लीजिए। वो गरम गरम पानी हमें 2 बार पीना है, सुबह एक बार और रात को सोने से पहले एक बार। उसी से अभी सर्दियों के जुकाम, खांसी, नाक बंद और गला बैठना, ये सब बिना दवा लेके ठीक हो जाती है। ये इंग्रेडिएंट्स मैंने खुद ही ट्राई कर लिया, मेरे से ठीक हुआ, इसलिए मैंने शेयर किया है। अगर आप लोग को जुकाम हुआ है, नाक बंद हुआ है, तो ये इंग्रेडिएंट्स ज़रूर ट्राई कर लीजिए। कैसा लगे है आप लोग कमेंट्स में ज़रूर बता दीजिए। थैंक यू।